तुमने एक वीडियो बनाई है और उसमें तुम्हें साउंड इफ़ेक्ट्स लगाने हैं, जैसे डोर ओपन होना, बैग चेन। अब तुम्हारे पास दो ऑप्शंस हैं। या तो तुम वेबसाइट से अलग अलग एसएफएक्स डाउनलोड करो और हर जगह मैन्युअली लगाओ, या फिर तुम इस पावरफुल वेबसाइट पर आ जाओ जहां तुम अपनी विदाउट साउंड वाली वीडियो अपलोड करो और सिर्फ 2 से 3 मिनट में तुम्हें दो जनरेटेड ऑप्शंस मिल जाएंगे। जो ऑप्शन तुम्हें सबसे अच्छा लगे उसे डाउनलोड करो और अपने एडिटिंग सॉफ्टवेयर में बाकी की एडिटिंग कंप्लीट कर लो। ऐसी और पावरफुल वेबसाइट्स के लिए फॉलो करो।